أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تقولوا لما تصفوا ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم رزق حلال اور اس سے متعلق احکام خداوندی جس کی اطاعت لازم ضروری فرض ایمان کا لازم حصہ توحید کے اقرار کے بعد توحید پر قائم اور باقی رہنے کا عملی طور پر ثبوت پیش کرنا یہ ایمان ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا قائل ہو زبان سے اقرار کرتا ہو عملی زندگی میں جو روز مرہ چلتی ہے رزق کے حاصل کرنے کے لیے جو جد و جہد چلتی ہے اور اس معاملے میں اپنی جانب سے کوئی چیز جس کو اللہ تعالیٰ نے حلال قرار دیا ہے اس کو حرام ناجائز نہیں کہنا اور جو چیزیں منع فرمایا ہے اس میں اپنے ذہن سے مطلب سے اس کو حلال ہے جائز ہے درست ہے نہیں کہنا اسی سورے میں پچھلے چند رکوع پہلے بھی یہ بات گزری ہے پھر گزری سورہ آراف میں قرآن میں بار بار تاکید ہے اس جیسی حرکتیں سابقہ امت کے لوگوں نے کی وہ غلطی آج بھی انسان اس زمانے میں بھی مختلف طور طریقے سے کرتے چل رہا ہے تو چنانچہ اس کی وضاحت اس آیت سے پہلے گزری ہوئی آیت میں یہ باتیں گزری تھیں کہ اللہ تعالیٰ حقیقت میں کتنے چیزوں کو حرام قرار دیا ہے کائنات کی ان گنت چیزیں جس کو حساب میں گنتی میں لانا مشکل دشوار ساری کی ساری چیزیں جائز قرار دیا اللہ تعالیٰ حرام چیزوں کی ایک فہرست بتا دیا ہے جو برائے نام چھوٹی مختصر سی فہرستیں ہیں اس فہرست کو دیکھو اس کو جانو یاد کرو اگر معلوم نہیں ہے اس سلسلے میں معلوم اور علم رکھنے والوں سے رجوع ہو جاؤ پتہ چلاؤ ایمان کی بقا اور اطاعت و عبادتوں کے قبولیت کا دار و مدار اسی پر ہے بیسیوں مرتبہ بلکہ شب و روز اور ہر مصیبت میں ہر حاجت میں دعا کرتے ہیں دعا کرنا ہے دعا کرنا کیا ہے اپنے رب کو سمجھنا ہے ماننا ہے کہ تو بھی کر سکتا ہے لیکن بیسیوں دعائیں مسلسل کرنے کے باوجود بھی قبول نہیں ہوتے ہیں اس میں غذا کا خلط ملط ہونا اس کا حصہ ہے دوسرا ایک پہلو ایک سے زائد مرتبہ ذکر کیا جا چکا آپ کی نظر میں جو نیک سمجھ میں آتا ہے وہ حقیقت میں کچھ بھی ہو باطن غیب والی چیزیں اللہ تعالیٰ کی ذات جانتا ہے دوسروں سے دعا کی درخواست بھی کرنا یہ اسلامی طریقہ حکم نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور دوسرے کی دعا اپنے حق میں قبول ہونا زیادہ قریب تر ہے وجہ یہ ہے جب میں اپنے لیے دعائیں کرتا ہوں تو اس میں رکاوٹ میرے گناہوں کی میری غلطیوں کی میری بے راہ روی کسی چیز میں وہ رہتی ہے جو باعث رکاوٹ بنتی ہے جب میرے حق میں دوسرا دعا کرتا ہے تو نسبت تعلق بدل جاتا ہے اس لیے کہ اس کی دعا اس کے لیے نہیں ہے اس کے غیر کے لیے ہے اس کا بھائی ہوں گا دوست ہوں گا مسلمان دوست ہوں گا مسلمان بھائی ہوں گا مسلمان برادری ہوں گا برادری کا ہوں گا یا رشتہ داری کا ہوں گا یہ نسبت کے ساتھ اب اس دعا کے اندر جو رکاوٹ والی چیزیں کم ہو جاتی ہیں وغیرہ
तो आज के आयत में उसी से जुड़ी हुई चीज़ मजीद वजाहत है, जो कल गुजरी हुई थी उसी वजाहत है, ताकीद करते हुए अल्लाह ताला ने हुक्म दिया। जब अल्लाह ताला ये करो कहते हैं तो फ़र्ज़ होता है, लाजिम होता है, वाजिब होता है। किसी चीज़ को मत करो कहते हैं तो लाजिम होता है, फ़र्ज़ होता है, वाजिब होता है। कोई दलील सियाह सबक पता चलता है, वह वाजिब के बजाय मुस्तहब होता है, हलाल होता है। तो आज के साथ में है कि लिहाजा ए मुसलमानों, इस्लाम पर कायम रहने के लिए, इस्लाम का सबूत मुजाहरे के लिए तुम कभी भी ये बात जबान से नहीं कहना। जो कहते हो, जो जिंदगी में चल रहे हो, कि तुम्हारी जबानें कहते चलते झूठी बातों को जिक्र कर देते हैं। दीन के मामले में, दीन के आकाम के मामले में ये सही होगा, ये हलाल होगा, ये दुरुस्त होगा, ये कहना जायज़ नहीं, ये जायज़ नहीं होगा, ये भी कहना जायज़ नहीं। दीन की किसी भी चीज़ में इंसान की अकल और फिक्र को दखल नहीं। अगर कह दो, हकीकत में सही भी कह दिया था, यूं ही अंदाजे में कह दिया था, तो भी एक किस्म का गुनाह है, क्योंकि दीन में आपका अंदाज़ा दाखिल नहीं करना है। अगर गलत कह दिया, वो सरी झूठ है, अल्लाह ताला के ऊपर तोहमत है। ये गुनाहों में इंसान का सबसे बड़ा गुनाह है, जिसको अल्लाह ने कहा नहीं, जिसको जायज़ करार नहीं दिया, आपने कह दिया। अगर ऐसा कर दिया कभी कोई शख्स, पता चला, तौबा करना, जिससे कहा था आपके कहने के बाद उसका इल्म का हिस्सा बन गया, उसके दिमाग का हिस्सा बन गया, कोशिश करना कि उसको बताना कि वो चीज़ मुझसे गलती से हुई थी, गलत फहमी से हुई थी, मैंने अंदाजे में कह दिया था, उसके जहन को भी साफ कर देना, गुनाहों की तौबा करना। तौबा करने के लिए ही इस चीज़ें जिक्र हैं, कि लिहाजा जो तुम्हारी ज़बानें झूठी बातें कहते हुए ये कह देते हैं अजी ये जायज़ है, ये नाजायज़ है। हाँ, जिसको अल्लाह ताला ने जायज़ हलाल करार दिया वो हलाल ही है, उसे बदलने का हुक्म नहीं है, इख्तियार नहीं है, और जिस चीज़ को हराम करार दिया वो हमेशा के लिए हराम है। अगर ऐसा करते हो तुम अपने अंदाजे पे, लितफ्तरु अलल्लाह अल-कज़िबा, अल्लाह ताला के ऊपर झूठी बात में तोहमत की तोहफा लगा देते हो, तो अल्लाह का जो वास्ता देने के बाद अल्लाह की किब्रियाई का, तहजीम का, और उसके हुक्म की इत्तिबा और फरमाबरदारी का जो वज़न तुम्हारे दिमाग में है उसको मलहूज रखो। इन्नल्लज़ीन यफ्तरूना, जो कोई ऐसा करते हैं अल्लाह ताला के पर, ये झूठी बातें हैं, ये अल्लाह ताला इंसान को फलाह, कामयाबी देना, अच्छा करना, सब अल्लाह का इख्तियार है, उससे हटाना ये अल्लाह का इख्तियार है। तो अल्लाह ने उसूल जाब्ते बता दिए कि ऐसा किए तो तुम्हारे साथ ऐसा होगा, ऐसा नहीं किए तो ऐसा नहीं होगा। तो लिहाजा अगर कोई ऐसा करता है तो लाइफ रिहून, वो कभी फला नहीं पाएगा, अच्छा नहीं रहेगा, उसकी ज़िंदगी में नहीं हो सकते, भले ज़ाहरी तौर पर उसको अच्छा लगता हो, हमारे एहसास से कुछ होने वाला नहीं। बहुत सारी चीज़ें कुरान ने इस ज़ाब्ते को जिक्र किया है, कोई हुक्म दे दिया अल्लाह ताला ने, ताकीद कर दी, तरीक़ा बता दिया, इस्लाम क्या है, जीने का ढंग और सलीका, उस तरीक़े से जिस तरीक़े से अल्लाह ताला ने उसको दुरुस्त करार दिया है, वो ज़िंदगी में सलामती वाला तरीक़ा है, इसलिए इस्लाम उसका नाम है। मगर इंसान करते हैं क्यों? कुछ ज़ाहरी फ़ायदा उठाने के लिए। वो ज़ाहरी फ़ायदा भले इंसान की नज़र में लाखों की शक्ल में हो, जैसे जागीर जायदाद में गलत ज़बान से गलत कह देकर हक तलब कर देते हैं, इस तरह तुम हज़ारों लाखों भी हासिल कर लिए, उसकी कोई वक़ात नहीं है। जो तुमको आखिरत में पाने के लिए ये हयात दे दी गई है, उस पर अमल कर कर आखिरत का हिस्सा तयन करना है, तो अल्लाह के मताउन खलील, ये बहुत थोड़ी सी ज़िंदगी के फ़ायदे की सोच रहे हो तुम। वलहुम अज़ाबुन अलीम,
ऐसा करने पर बहुत ही दर्दनाक अजाब आएगा, जिसका यकीन रखो। क्योंकि ये ज़िंदगी यहाँ की आर्जी है, तुम्हारे साथ जो रूह है वो मरने वाली नहीं है। तुमने तौबा वगैरह के ज़रिए से खौफ खुदाबंदी के साथ रखोगे तो वो रूह पाकिजगी के साथ जाएगी, तो आखिर तक की मंजिल आखिरत में भी मंजिल भलाई के साथ होगी। वरना अल्लाह ताला के अजाब, गज़ब, गुस्सा जो मुख्तलिफ अजाबात की शक्ल में है, उससे गुजरना पड़ेगा। बग़ैर तौबा के है तो दायमी अजाब होगा। ईमान है, शिर्क नहीं है, तो अजाबात के बाद, अजाबों के बाद ईमान का कुछ हिस्सा होने की वजह से अल्लाह चाहा तो अल्लाह फजल फरमा कर उसको दोज़ख़ से हटा भी सकता है। ये मुसलमानों के बारे में ये वजाहत है, जिसको गैर मुस्लिम कहते हैं, जो कलामुल्लाह उसके अहकाम को मानता ही नहीं है, वो अपने ज़हनी एतबार से या कथे की बुनियाद पर या ज़माने की रविश की बुनियाद के ऊपर ये करे तो ऐसा अच्छा है, ऐसा करता है, और उसका असर ऐसे माशरे के अंदर ही मुसलमान को भी उठना बैठना है, कहीं उससे मुतासिर होकर फैसला नहीं लेना। जब मुसलमान है तो ऐसे मामले में उसको और ज़्यादा एहतियात करना है, चाहे पीने की चीज़ों के, खाने की चीज़ों के, कमाने की चीज़ों, हर चीज़ के अंदर। ये गलती, ऐसी गलती, हलाल को हराम, हराम को हलाल, ऐसा करने पर दुनिया में भी चंद सख्तियाँ और अजाबात के मरहले से गुजारा अल्लाह ताला ने यहूदियों को, उसकी वजाहत आने वाली आयत में उसकी वजाहत है।